हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। फ्रेंड्स, गर्मी हो या सर्दी, गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले लेगी पता ही नहीं चलता। इसे गले में दर्द और सूजन आ जाती है, जिससे आपके डेली कार्य करने वाले वर्क में बाधाएं आती हैं और आप पूरे दिन परेशान रहते हैं। लेकिन गर्मी का मौसम आपके गले के लिए परेशानी का सबब बन सकता है, क्योंकि इस मौसम में बहुत से लोगों को खांसी की एलर्जी होने की शिकायत होती है, जो ज्यादातर वायु प्रदूषण के बढ़ते स्तर से होती है। अगर आप भी इस मौसम में खांसी से परेशान हैं, तो कोई भी दवा या कफ सिरप लेने से पहले इस घरेलू उपचार को अपना कर देखें। इसकी मदद से आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ, हम बताने जा रहे हैं आपको एक ऐसा ही कारगर घरेलू नुस्खा जो खांसी से निजात दिलाने में कारगर है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं, जिससे हेल्थ से जुड़ी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम बताते हैं आपको कि कैसे तैयार करना है आपको ये घरेलू नुस्खा। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप जान लीजिए हमें इसके लिए कौन कौन सी सामग्री लेनी है। फ्रेंड्स, हमें इसके लिए सबसे पहले जो लेना है वो है अदरक, यानी कि जिंजर। आपको आधा इंच लगभग जिंजर का टुकड़ा ले लेना है। इसके बाद जो हमें नेक्स्ट चीज लेनी है वो है हल्दी। आपको इसकी 1 चुटकी लेनी है। इसके बाद आपको लेना है शहद, यानी कि हनी। हमें इसका 1 टेबल स्पून लेना है। इसके बाद इसमें जो चौथी चीज है वो है मुलैठी। ये आप लगभग 1 चुटकी ले लें और हमें 1 कप वाटर की जरूरत होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, नुस्खा बनाना शुरू करते हैं। हमें सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म कर लेना है। इसके बाद हमें इसमें हल्दी और अदरक को बॉईल करना है, जब तक ये पानी उबलकर आधा ना रह जाए। अब इस गैस से उतार लें और इसमें शहद और मुलैठी मिला लें। फ्रेंड्स, हमारी होम रेमेडी बनकर तैयार है। इसे थोड़ा हल्का ठंडा होने दीजिए। फ्रेंड्स, अब जान लीजिए इसे हमें यूज में कैसे लेना है। फ्रेंड्स, हमें इसको दिन में 2 बार 1-1 चम्मच लेना है। इससे बनने में इस्तेमाल किए गए प्राकृतिक सामग्री आपकी इम्यून पावर को बढ़ाने में भी मदद साबित करेगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें। अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपका इस समस्या से जुड़ा कोई सवाल है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। धन्यवाद।